क्या आप भी अपनी एंड्रॉयड मोबाइल में आईफोन की ओरिजिनल रिंगटोन को डाउनलोड करना चाहते हैं? तो सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, आपको अपने गूगल पर जाना है और यहाँ पर सर्च करना है आईफोन रिंगटोन्स। आप जैसे इस पर सर्च करेंगे आप देख सकते हैं पहले नंबर पर जो वेबसाइट है www.porokerala.com, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं ये पहले नंबर पर जो है इस पर आपको क्लिक करना है, तो आपकी कुछ ऐसी रिंगटोन बजेगी और आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं 3 डॉट का निशान है, इस पर आप क्लिक करके यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, या तो फिर आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं, दोनों तरीके से डाउनलोड होती है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप डाउनलोड का ऑप्शन आ गया, आपको इस पर क्लिक करना है और ये आपकी आईफोन की ओरिजिनल रिंगटोन डाउनलोड हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारे आने वाली अगली ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके।